मौली मछली 4 से 6 सप्ताह की गर्भावस्था वाली जीवित वाहक होती है। लक्षणों में सूजा हुआ पेट और गहरे भूरे धब्बे शामिल हैं। वे 7 फ्राई को जन्म देते हैं, जिन्हें सुरक्षा की आवश्यकता होती है क्योंकि वयस्क उन्हें खा सकते हैं। छिपने के स्थान या प्रजनन बॉक्स प्रदान करें। फ्राई को कुचले हुए गुच्छे या बेबी ब्राइन झींगा खिलाया जा सकता है। महिलाएं कई गर्भधारण के लिए शुक्राणु संग्रहित कर सकती हैं।